अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आ जाओ। आपको आज मैं सिखाने जा रहा हूँ चिकन फ्राई कैसे करते हैं। चिकन मैंने एक जो है ना बोनलेस लिया हुआ है, तो 2 बड़े पीस हैं। इसके मैं छोटे छोटे क्यूब करूँगा और उसके बाद इसको मैं मसाला ऐड करूँगा। ये हो गई चिकन, छोटे छोटे क्यूब कर लिए मैंने। तो इसको हम जो है ना मसाला ऐड करेंगे। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ मसाला कौन सा ऐड करते हैं, वो भी आपको बताता चला। 4 से 5 दाने हरी मिर्च के हैं। ये मैं इसमें ग्राइंडर में डालूँगा, जो कि इसको जो है ना हम ग्राइंड करेंगे। उसके बाद हम इसको पीस ग्राइंड करके चिकन पे डालेंगे क्यूब्स पे। ये हरा धनिया इसमें ऐड करेंगे, जो कि इसमें इकट्ठे पीसेंगे। ये मैंने प्याज एक अदद डाल दिए है, वो भी ग्राइंड कर रहा हूँ साथ साथ। और इसमें ही मसाले में सारे और ऐड करूँगा। हम इसमें जो है ऐड कर रहे हैं ये दही। तो क्योंकि यहाँ पे ही दही डाल देंगे तो उसमें सही से मिक्स हो जाएगा और सही सारा मसाले मिक्स हो जाएंगे। 1 चम्मच लाल मिर्च ऐड की मैंने। 1 चम्मच ज़ीरा पाउडर वो मैंने ऐड किया इसमें। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, ये भी हम इसमें ऐड करेंगे क्योंकि इसकी जायका और खुशबू अच्छी आए। हाफ़ टी स्पून कुटा हुआ धनिया इसमें ऐड करेंगे, तो ये भी खुशबू के लिए, ये मुनफरद और जायकेदार खुशबू आए माशाअल्लाह। थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे क्योंकि ये भी ज़रूरी होती है, क्योंकि ये बीमारियों को लगती है माशाअल्लाह। हस्बे ज़ायका नमक ऐड करेंगे इसमें, जो इसमें अपनी जितना मर्ज़ी खाते हो उतना डालें। और मगर 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून चिल्ली सॉस, ये भी ज़रूरी है। 1 टीस्पून सिरका हम ऐड करेंगे ये वाला, तो ये भी हम डाल सकते हैं। दरदरा मिर्च ऐड करेंगे, ग्राइंड करेंगे। ये हम छोटे से डब्बे में डालते हैं और उसमें ये मसाला हम ऐड करेंगे। तो ये डालो मसाला और देख सकते हैं माशाअल्लाह प्यारा जायका। और तो आपके सामने माशाअल्लाह फ्राई बूटी, तो आप देख सकते हैं माशाअल्लाह कितनी प्यारी लुक आई है। और जिस भाई ने भी खानी है वो आके खा सकता है मेरे साथ माशाअल्लाह।